नमस्कार, एक्यूपॉइंट बाय संगीता जैन में आपका स्वागत है। आज मैं आपको हिचकी का ट्रीटमेंट बताऊंगी। सर्वप्रथम हम जाने हिचकी आती किस कारण से है। सर्जरी के बाद दवा के साइड इफ़ेक्ट के कारण, स्टमक में खाना जब रुक जाता है इस कारण, सर्दी के आक्रमण के कारण। यदि साधारण हिचकी है, हम अपने हाथ में 3 उंगली की दूरी से इस जॉइंट के, कलाई के जॉइंट के 3 उंगली की 2.5 उंगली की दूरी से, इसका मतलब हमको आधी उंगली कलाई के ऊपर रखनी होगी और इस तरह हम रखेंगे तो 2.5 उंगली के नीचे ये हमको एक गड्ढा मिलेगा। हम इस गड्ढे पर इस तरह बीचों बीच एक मटर लगा के दोनों हाथों में और ऊपर वाले इंडेक्स फिंगर में ऊपर वाले जॉइंट के बीचों बीच थोड़ा सा नीचे इस जगह एक दाना मेथी लगा करके, एक दाना मेथी इस वाले अंगूठे के सबसे नीचे के जोड़। कुछ लोग इस वाले को जोड़ मानते हैं, लेकिन सबसे नीचे जो गहरी लाइन होती है जहां से हमारा अंगूठा मुड़ता है उसके बीचों बीच इस तरह एक मटर 2.5 उंगली की दूरी पर, यहां पर गड्ढा दिखेगा, इस पर दूसरा इंडेक्स फिंगर में जोड़ से थोड़ा नीचे बीचों बीच और तीसरा पॉइंट बिल्कुल नीचे वाले जॉइंट में बीचों बीच। ये साधारण हिचकी है तो दोनों हाथों में लगाने से उसमें आराम मिल जाएगा। लेकिन हिचकी थोड़ी जिद्दी है, फिंगर में, थंब साइड में जॉइंट से थोड़ा नीचे और इस जगह एक दाना मेथी लगाएंगे या फिर एक मैग्नेट जो कि टेप पर हम येलो लगाएंगे और हमको लगाने के बाद वो येलो दिखेगा, या फिर एक दाना मेथी इस तरह दोनों हाथों में थंब साइड में नाखून की सीध में ऐसे आएंगे तो इस पर हम दाना मेथी लगाएंगे या फिर येलो मैग्नेट। इस हाथ में लगाएंगे तो भी थंब साइड में और इस जगह लगेगा। यदि हिचकी रुक नहीं रही है, लगातार आती जा रही है, तो हम कलाई में पीछे की तरफ बिल्कुल बीचों बीच इस उंगली की सीध में जब हम ऐसे आएंगे तो यहाँ पर हमको गड्ढा दिखेगा। इस गड्ढे से जैसे ही गड्ढा समाप्त होता है हम एक मटर लगा सकते हैं या फिर मोटी सी दाना मेथी। दोनों हाथों में लगाने से जो लगातार हिचकी आ रही है उसको लगाते ही आराम मिल जाएगा। एक बहुत साधारण है, जैसे हिचकी आ रही है और वो रुक नहीं रही है तो हमने अपनी जीभ की टिप को पकड़ना है, इमीडिएटली हिचकी रुक जाएगी। और साथ में मिडिल इंडेक्स फिंगर के बीच वाले जॉइंट में दोनों हाथों के, ये पॉइंट आपको दोनों हाथों में करने हैं, बीच वाले जॉइंट में। इसी तरह राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर के बीच वाले जॉइंट में दाना मेथी की पट्टी बांधेंगे और साथ में अंगूठे के ऊपर वाले जॉइंट में इस तरह इंडेक्स फिंगर के बीच वाले जॉइंट में, अंगूठे के ऊपर वाले जॉइंट में, दोनों हाथों में हमको दाना मेथी की पट्टी बांध के हम हिचकी का उपचार कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना। नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ और आपको टिप्स बताऊंगी। तब तक आप खुश रहो, स्वस्थ रहो। मेरे वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। नमस्कार।